बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अब सारे खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद इस्माइल आपको अपने चैनल के अंदर खुश आमदीद कहता हूँ। नज़ला ज़ुकाम का मसला है, केरे और बलगम का मसला है। तरह तरह की अद्वियात इस्तेमाल करने के बावजूद भी आपका मसला हल नहीं हो पा रहा, तो आज की इस वीडियो के अंदर जो नुस्खा मैं आपको बताने वाला हूँ, इसको इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह ताला ये सारे के सारे मसाइल बिफ़ज़्लिही ताला मुकम्मल तौर पर हल हो जाएंगे। वो चीज़ें क्या हैं, कैसे उसको बनाना है, कैसे इस्तेमाल करना है, तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी वाले बटन पर ज़रूर क्लिक करें। ये सामने नंबर शो हैं, सिर्फ मेरे यही 3 नंबर्स हैं, इसके अलावा मेरा कोई नंबर नहीं है। अगर आपने मुझसे रब्ता करना हो तो व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे, मुझे जैसे ही वक्त मिलेगा मैं इंशाअल्लाह ताला जल्द अज जल्द आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। जो चीज़ें आपको दरकार हैं उसमें नंबर 1 गुल बनफशा, नंबर 2 सुहागा बिरियाँ, इसको बिरियाँ कर लेना है, भून लेना है। नंबर 3 कशनेज़, नंबर 4 ज़ीरा सफ़ेद, नंबर 5 मुलट्ठी। ये आपने हम वज़न लेकर इनका सफ़ूफ बना लेना है और शरबत बजूरी के साथ आपने छोटा चाय का चम्मच आधा सुबह शाम इस्तेमाल करना है। खाली पेट इस्तेमाल कर लें, इंशाअल्लाह ताला इससे नज़ला ज़ुकाम केरा बलगम का मसला मुकम्मल तौर पर हल हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह ताला जल्द एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। इजाज़त दीजिए, शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।